हेलो फ्रेंड्स, आई एम फरहान और आप देख रहे हैं मोटिवेशनल टीवी। आज मैं आपको एक लार्क चिड़िया की कहानी सुना रहा हूँ। एक बार एक लार्क चिड़िया जंगल में गाना गा रही थी। तभी एक किसान उसके पास से कीड़ों से भरा एक संदूक लेकर गुजरा। लार्क चिड़िया ने उसे रोक कर पूछा, तुम्हारे संदूक में क्या है और तुम कहाँ जा रहे हो? किसान ने जवाब दिया कि इन संदूक में कीड़े हैं। मैं बाजार में इन कीड़ों के बदले पंख खरीदने जा रहा हूँ। लार्क ने कहा, पंख तो मेरे पास भी है, मैं अपना एक पंख तोड़कर तुम्हें दे दूंगी, इससे मुझे कीड़े नहीं तराशने पड़ेंगे। किसान ने लार्क को कीड़े दे दिए और लार्क ने बदले में उसे अपना एक पंख तोड़कर दे दिया। उसके बाद रोज़ यही सिलसिला चलता रहा और एक ऐसा दिन भी आया जब लार्क के पास देने के लिए कोई पंख नहीं बचा था। वह उड़कर कीड़े तराशने लायक भी नहीं रह गई थी। वह भद्दी दिखने लगी और उसने गाना गाना भी छोड़ दिया। जल्द ही वह मर गई। यही बात हमारी ज़िंदगी के लिए भी सच है। कई बार हमें जो रास्ता आसान लगता है वही बाद में मुश्किल साबित होता है। इस कहानी का संदेश बहुत ही साफ है। लार्क को जो भोजन हासिल करने का आसान तरीका लगा था, वही मुश्किल और नुकसानदेह तरीका साबित हुआ। थैंक्स फॉर वाचिंग फ्रेंड्स। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें। कमेंट में अपना सुझाव ज़रूर दें।